આજે મહાત્મા અક્ષયભાઈ પટેલનો સ્થાન છે. ઓકે જય અક્ષયભાઈ, જય સચ્ચિદાનંદ, જય સચ્ચિદાનંદ મહેશાનંદ જી, જય સચ્ચિદાનંદ સચિદાનંદ. નિત્યાનંદ જી, જય સચ્ચિદાનંદ. કંઠે બિરાજો હે દાદા, ઉચરાવો સવડી ભાષા, સન્મુખે સરસ્વતી માતા, સુધરાવો મનવાણી ભાષા. કંઠે બિરાજો હે દાદા, ઉચરાવો સવડી ભાષા. કાળજો અનુભવનું તારણ, તોડે મન કુવેણ ખાટા, પોતે પોતાના જોવા, અવળિયા વાણીના ખાચા. કંઠે બિરાજો હે દાદા, ઉચરાવો સવડી ભાષા. સત્તાને ભાષા દુરુપયોગે, વપરાતા ઉગાડે કાંટા. તાને ભાષા દુરુપયોગે, વપરાતા ઉગાડે કાંટા. નિર્દોષી વાણીની મીઠ, સંસ્કારે માધુર્ય શાતા. નિર્દોષી વાણીની મીઠ, સંસ્કારે માધુર્ય શાતા. કંઠે બિરાજો હે દાદા, ઉચરાવો સવડી ભાષા. ચારિત્ર બળની ઓળ, સંચારે નીકળેલી વાચા. વિચારુચ્ચારને આચારે, વર્તાવે પરમાર્થશાસ્ત્રા. કંઠે બિરાજો હે દાદા, ઉચરાવો સવડી ભાષા. સન્મુખે સરસ્વતી માતા, સુધરાવો મનવાણી ભાષા. જય સચ્ચિદાનંદ. કેમ આ તમે સર આજે પીક કર્યું? આ સહેલું પદ હતું એટલે. ઓ, સેલ્લામાં જવાનું કે ડિફિકલ્ટમાં જવાનું? એટલે દિવ્યાબેન નો વારો હતો ને, એટલે દિવ્યાબેન ને પછી ગવાય ને. ઓ અચ્છા, એટલે એમને શીખવાડો છો તમે? ઓકે, સેલ્લું હતું. કેમ સેલ્લું લાગ્યું આમાં? નાનું છે એટલે પહેલું તો, પછી બીજું છોકરાઓ ગાય છે ને રોજે પહેલા એટલે, અને આના આના પ્રેયરના રૂપમાં મને દેખાય છે, પ્રાર્થનાના સ્વરૂપે દેખાય છે. કેવી રીતના? એટલે આ કંઠે બિરાજો હે દાદા, ઉચરાવો સવડી ભાષા, એટલે આપણે પ્રાર્થના કરીએ છીએ દાદા ભગવાનને કે હું મારા કંઠે બિરાજો અને ભાષા નીકળે, એટલે વાણી નીકળે તે સામે વાળા કોઈને વાગે નહીં. કે આમાંથી શું ગ્રહણ તમે કર્યું? એક જ પ્રાર્થના કે કંઠે બિરાજો, એટલું જ? ના, આ એક
આવે છે કે ચારિત્ર બળની ઓળખ સંસ્કારે નીકળેલી વાચા, એટલે આના પરથી ખબર પડી કે અક્ષયની જે બી પાણી નીકળે એના પરથી એનું ચારિત્ર ખબર પડે છે. વેરી કોઈની ગુડ. બી કોઈ ઓકે, કોઈનું બી ચારિત્ર એના ભાષા પરથી ખબર પડે. ઓકે, એ લાઈન તો મારે સમજવાની છે, પણ ત્યાર પહેલા આપણે પૂજાબેન, તમને પદ્માથી શું મળ્યું, શું જાણવા મળ્યું? જય સચ્ચિદાન. જય સચ્ચિદાન, બોલો. वो कंठे विराज दादा, तो अच्छी वाणी उछरा हो जिससे हम ज्ञान में आगे बढ़े. तो अभी मम्मी के साथ तो अच्छा हो गया. हाँ, कभी हो जाता है. ओके, महेश दान जी, आप बेफिक्र बे ऊपर बात करो, मम्मी ने साथ भाषा અને અક્ષયભાઈ કહ્યું ને ચારિત્ર બળ, એ ચારિત્ર બળ શું કહેવા માંગે કવિરાજ દાદા? મમ્મી કે સાથ ક્યા હોતા હૈ, ઉનકો પાણી નિકલ જાતી હૈ, સામને બોલ જાતી હૈ, બોલને કા આતા હૈ, તો અપની વાણી અપને કો દેખને કા કે કૈસી નિકલતી હૈ, હમ દૂસરે કી વાણી નિકલતી હૈ, क्या बोलते हैं, ऐसा बोल गए मुझे, तो खुद अपनी भी वाणी देखने का कि मम्मी के साथ मैं कैसे व्यवहार करती हूँ वाणी का. तो वो अपने खुद को पहचान जाए. मम्मी कुछ भी काम बताती है ना, मैं अभी नहीं करने वाली हूँ, बाद में करूँगी, और मुझे काम दिखाती है, दिखाती है, बस मुझे पढ़ाई है, वो है, तो वो है, मैं फ्री नहीं हूँ. तो जैसे भी आप मम्मी के सामने अपने जो वाणी निकल रही है कि निकल जाती है उसको जांच करो, देखो, यानी कि उसके ज्ञाता दृष्टा में, यानी कि वो वाणी वो खुला अहंकार बोलते हैं जो, यानी कि अपने कैसा अहंकार कैसा है मेरा, वो वाणी से आदमी उनका जो चारित्र है, उनका अहंकार है, वो मालूम पड़ता है. वाणी एक बड़ा थर्मोमीटर है. तो वाणी तो कैसी होनी चाहिए, मृदु रुदु होनी चाहिए, जो अपने कठोर तंत्रीली वाणी निकल जाती है, किसको हर्ट होता है ऐसा वाणी निकल जाती है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हर्ट होना नहीं चाहिए. तो ऐसे नवकलम में हम बोलते हैं ना वाणी का, तो जांच लेने का, तो अपनी वाणी किसी को हेल्प के लिए निकलती है, किसी को हर्ट के लिए निकलती है, किसी को दुख के लिए निकलती है. तो मम्मी के साथ आप एग्जांपल देंगे तो मुझे मालूम पड़ेगा क्या होता है मम्मी के साथ, कैसी आप व्यवहार. घर में काम के लिए ऐसा होता है तो मना कर देती हूँ ऐसा. हाँ, तो मना करने की बहुत तरीका अलग अलग है. तो मम्मी मैं आपको मना करती हूँ तो आपको दुख नहीं होगा, ऐसे पूछ सकते. हाँ, और मैं क्यों मना करती हूँ वो भी एक्सप्लेन मम्मी को करना है, मम्मी को भी समाधान देना है ना, कि मेरे को पढ़ाई का है, कि कुछ मेरा आगे कुछ जो प्रोग्रेस के लिए नहीं, वो पढ़ाई नहीं, पढ़ाई हो गई थी, ड्रॉप करती है, कि कुछ भी है, आप जो भी काम के लिए मना करते हैं ना, बिजी होती है, कि कुछ आलस आता है, कि मन नहीं लगता है, तो जो भी वीकनेस है आप मना करने के लिए, वो साफ साफ आप मम्मी को बता देंगे ने कि मम्मी मुझे जरा काम बताती हो, मेरा मन नहीं मानता है. और मन क्यों नहीं मानता है, किस वजह से नहीं मानता है, वो अपना साइंस और ज्ञान खुला होता है, हम ओपन टू माइंड हो जाएंगे, अपने खुद को ओपन करके जो वीकनेस है वो वीकनेस मम्मी को बता देंगे, दादा भगवान से प्रार्थना करके दादा भगवान को भी बता सकते हैं, प्रायश्चित बोलते हैं ना उसको, प्रायश्चित बोलते हैं, जो कुछ भी रीजन है मना करने के लिए, आप मम्मी के साथ मना करते हैं, पापा के, भाई, बहन और जो भी है परिवार के, तो रिश्ता जुड़ा है इसके लिए, इसके साथ
कोई भी चीज का मना करने का उसके पीछे समथिंग कॉज बिहाइंड इफेक्ट, मना करने का वजह कुछ भी है कॉज, वो अपने समझ लेना है। मेरे मन में जो मना करने के पीछे कुछ भी मेरा कॉज क्या है, कारण क्या है, इस वजह से मैं मना करती हूँ, मेरा आड़स है, प्रमाद है, ये मेरा अंदर इंटरेस्ट नहीं है, अंदर कुछ जच्चता नहीं है, कोई वजह तो होगी ना मना करने के लिए, होती है विदाउट। हाँ तो जरा ओपन होना मम्मी के साथ कि मम्मी दिस माय मिस्टेक, माय वीकनेस, और मेरी जो प्रकृति है, मेरी भूल है, तो मम्मी को आनंद होगा कि जो आपने भूल को मम्मी को बता देगी ने, तो और वीकनेस निकल जाएगी। आप जितना ओपन करेंगे दादा भगवान के पास, मम्मी के पापा के पास, बड़े लोग बुजुर्ग के साथ, तो क्या है अपनी जो भूल है ओपन करेंगे, अपनी वीकनेस चली जाएगी, तो खुद को भी महसूस होगा मेरे में क्या नबड़ाइया है, मना करने का क्या वजह है, वो खुद बता देने का मन में जो भी है वो। आपको क्या लगता है क्यों मना करते, आप खुद बताओ तो सही थोड़ा। वैसे आलसी प्रकृति थोड़ी। हाँ तो मम्मी वो बोलना, मेरी आलस है, प्रमाद है, That is my big mistake, मैं माफी चाहती हूँ। तो मम्मी को बोलना पड़ेगा, पाँव को लग तो पाँव पड़ने का, माफी चाहने का खाली शब्द से नहीं, और दादा भगवान को भी प्रार्थना करने के, मम्मी को जो दुख होता है मेरे वजह से, That is bad, हे दादा भगवान, मेरी आलस प्रमाद की वजह से मम्मी को मैं मना करती हूँ, और वो कुछ और कारण नहीं है, जो आड़स प्रमाद है, दैट इज माय बिग मिस्टेक, मेरे पे कृपा करो दादा भगवान, वो मेरा पक्का नीचे करवाओ, तो मेरा आड़स प्रमाद निकल जावे। हाँ बोल सकते हैं मम्मी को, थोड़ा आज थकी हूँ, मेरा आड़स है मम्मी, मैं थकी हूँ और मेरा मन नहीं चलता है, थोड़ा मुझे टाइम दो। तो रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, माफी मांग सकते हैं, और मम्मी आप मुझे शक्ति दो, मम्मी के पास अंदर बैठे हैं भगवान, शुद्धात्मा भगवान, वो शुद्धात्मा भगवान को बोलना, मुझे से ऐसी शक्ति दो, ये दादा भगवान आप भी मम्मी के अंदर बैठे, मम्मी से माफी मांगना है, शुद्धात्मा भगवान से प्रार्थना करना है, तो बार बार ऐसी माफी मांगेंगे, बार बार शुद्धात्मा भगवान से प्रार्थना करेंगे, तो आलस प्रमाद तो निकल जाएगी। हाँ। काम में आलस नहीं, कल भी तो काम में आलस करेंगे, फिर आगे लाइफ में भी आलस हो जाएगा, सबके साथ ऐसा हो जाएगा, तब का मन का सुनते हैं तब तक ही आलस आ जाती है, मन का सुनते हैं आप, नहीं आज काम करने का मैं थकी हूँ, मेरा मन नहीं चलता है, जब मन बतावे ना आलस तब तो खास काम करने का, विरोध करने का, आलस का विरोध करने का, मन का विरोध करने का, इनका मन का कया नहीं करने का वो टाइम पे, तो निकल जाएगी आलस। हम क्या है उनका सुनता है ना मन का, तो आलस बढ़ती है बढ़ती है बढ़ती है, नहीं अभी मम्मी का सुनने का है, मन का नहीं सुनने का है, तो आलस प्रमाद चला जाएगा, और वो अपने खुद के साथ बातचीत करने का, खुद का ये बात करने का, भाई ऐसा नहीं चलेगा, मम्मी को दुख हो ऐसी में बानी निकलती है मेरे मुंह से, आलस के हिसाब से मैं नेगेटिव अप्रोच होता है तो नहीं चलेगा, पॉजिटिव अप्रोच होना, हाँ करूंगी मम्मी, ऐसा हाँ ही बोल देने का। बोलती सुबह जल्दी स्नान करने का तो मेरे को आलस आती है, मैं लेट ही करती हूँ। हाँ ये तो स्नान जल्दी करने से क्या क्या फायदा होता है, अपने जल्दी फ्रेश हो जाते हैं, का टाइम होता है उस समय। हाँ तो उसके पहले भी आप स्नान कर सकते हैं, 6:30 बजे चरण विधि होती है ना, उसके पहले स्नान कर सकते हैं, तो मम्मी को बता दीजिए।
बुक से ही करती हूँ हाँ कोई दिक्कत नहीं, बुक से करते हैं, मगर स्नान करने के बाद आप करते हैं ना तो और फ्रेश हो जाते ये नहीं होते फ्रेश। पर मेरे को सुबह सुबह करना अच्छा नहीं लगता है स्नान करना। हाँ हाँ तो मम्मी को बता देने का, तो मम्मी बोल रहे कि चलो चलेगा, नहीं करेगी, थोड़ा लेट करेगी आधा पौना घंटा के बाद, विधि के बाद। मम्मी को राजी रखना है, आप स्नान जल्दी करो कि लेट करो, मम्मी की खुशी में आप। मना करती हूँ, मम्मी रोज कहती जल्दी करो जल्दी करो। हाँ उनको कुछ वजह है ना, मम्मी को कुछ किचन में आपका हेल्प चाहिए कि कुछ भी, उनका घर में पूरा आपका मन का सुनने का है कि मम्मी का सुनने का है? मन तो बताएगा ना, आज तो उठने का नहीं है, चलो तो क्या करे, लेट उठना है। नहीं अभी तो उठ जाती हूँ 6 बजे। हाँ तो इस तरह से स्नान के बारे में भी आपकी पकड़ छोड़ देने की। हाँ। तो मम्मी बोले कि जल्दी करो, मम्मी तो ऐसे नहीं बोलते 4 बजे उठ के स्नान करो, 5 बजे उठ के स्नान करो। मम्मी कितने बजे बोलती है स्नान करने का? 6 बजे, 6:15 बजे उठती हूँ मैं, पूर्विधि करती हूँ तो मम्मी बोलती है पहले स्नान कर लो। हाँ तो उठने के बाद तो ब्रश व्रश करके हम बहुत बहुत तो चाय पीते होंगे, चाय पी लो कोई दिक्कत नहीं है, मगर फिर आप 8 बजे स्नान करती होगी ना? हाँ 8 बजे करते स्नान? नहीं लेट करते, वो दुकान के लड़के वगैरह करते बीच में, तो बाद में 10-12-1 बजे करती हूँ। वो तो बहुत लेट है, इसलिए तो नॉर्मल लीजिए, नॉर्मल रहना है। अब 12-1 बजे स्नान करेंगे दैट इज बैड। मम्मी ऐसा बोलते हैं कि भाई तू 6 बजे कर लो, मम्मी तो ऐसे नॉर्मल बोलते हैं कि 6 से 8 के बीच में भी कर लो, क्योंकि कपड़ा धोने का है उनका, पूरा बाथरूम साफ कराने की है, पूरा रूटीन वर्क है। अब 12 बजे स्नान करो दैट इज वेरी बैड। कुछ भी एक नक्की करना है, विधि के बाद करो, कोई दिक्कत नहीं है स्नान करने का। अगर आप इतना लेट करते होगे तो मुझे मालूम ही नहीं इतना लेट है, तो अच्छा हुआ मैंने पूछा आपको। तो कुछ नक्की करना, मम्मी को बोलना दिस इज माय बिग मिस्टेक, अभी 12 बजे मैं करती हूँ, 11-12 बजे आप बताओ कि मुझे कितना बजे में आपकी क्या इच्छा है। तो मम्मी बोले 7 बजे करो, 8 बजे करो, तो दिक्कत नहीं है। हम घर में रहते हैं तो सबको राजी करके रहना है, अपनी मनमानी नहीं करना है। हाँ तो 12 बजे 11 बजे करते मनमानी हो गई। मम्मी को बोलना कि दिस इज माय वेरी बिग मिस्टेक, मैं आप तो पुत्रों ने बताया कि ऐसा स्नान लेट करना अच्छा नहीं है, आप मुझे अच्छा टाइम बताओ, कौन सा राइट टाइम है और बाथरूम फ्री रहती है, और आप बोलो ऐसा मैं करूंगी। एक स्नान करने में भी आप पकड़ नहीं छोड़ेंगे तो दूसरी चीजों में क्या पकड़ते रहेगी आप रखते होगे, मुझे मालूम नहीं। स्नान करना है तो बहुत छोटी चीज है, तो भी हम एडजस्टमेंट घर में नहीं ले सकते, इतना वीकनेस है अपनी, मनमानी करते हैं। तो मम्मी आप अपना मन का करना है कि मम्मी पापा के जो लोग वडील है उसका सुनने का है, उनका कितना राजीपा मिलेगा, आशीर्वाद मिलेगा। एक स्नान करने की छोटी चीज में आप इतनी पकड़ रखे, जग पकड़ेगे दैट इज वेरी बैड बैड। कुछ नक्की करना, दादा से प्रार्थना करना, मुझे मम्मी पापा का राजीपा चाहिए, वो बताए इस तरह से मुझे चलना है, बराबर है? ठीक है भैया, मुझे एक्सपेरिमेंट करना, बताना बाद में क्या होता है। और वो खाने का होता है तो मेरे को कम खाना होता है तो मम्मी जबरदस्ती खिलाती है, ज्यादा खाओ। हाँ ज्यादा खाओ, मम्मी को तो ऐसा रहता है नहीं कि मेरी बेटी तो कमजोर ना हो जावे और वीकनेस ना हो जावे, तो मम्मी को बोल लेगा मम्मी मैं अभी तो इतना खाती हूँ, बाद में थोड़ा मम्मी मैं डाइटिंग करती हूँ, ऐसे बोल सकते हैं आप। कुछ जबरदस्ती है तो भी, हाँ तो कुछ ने कुछ खा लेना, दादा भगवान खुद उनके मम्मी बाहर खा के आते थे ने, तो भी मम्मी को राजी करने के लिए दूसरे बार खाना खाने बैठ जाते थे,
दादा भगवान की मम्मी जहर बात है वो उनको मालूम ही नहीं पड़े मैं बाहर खाना खा के आया। फिर से खाना खाने के लिए मम्मी के साथ बैठ जाते थे, क्यों? फिर मम्मी को दुख होगा मैंने खाना नहीं खाया और खाना छोड़ दिया, ऐसा सोचेगी। और बाहर खाना खा के आए तो भी मालूम ही नहीं पड़ेगा मम्मी को। हाँ। तो बैठ जाते, इनकी राजी में राजी रहते थे। तो मम्मी की राजी में आप वो किसी तरह से मम्मी को समाधान देना है, आप कितना खाते, कम खाते, ज्यादा खाते, मम्मी को राजी रखना है, वो बहुत बड़ी है। दादा भगवान के मम्मी से राजी रखते थे, कोई जात के पकड़ नहीं पकड़ते, जो भी मम्मी कहती है अपने अच्छे के लिए कहती है, अपनी तबीयत के लिए कहती है, अपने बेनिफिट के लिए कहती है। तो उनको समाधान देना है थोड़ा बहुत, तो जो ये प्लस माइनस कर देने का, रोटी ये कम करो तो चावल खाओ, चावल कम करो तो दूसरी चीज खाओ, यानी कि मम्मी को संतोष होए। ज्यादा भी डाइटिंग नहीं होना चाहिए, दादा भगवान से तबियत बिगड़ती है ज्यादा डाइटिंग करते तो नॉर्मल। हाँ क्या, कम ही खाती हूँ, खुराक भी कम ही है मेरी। खुराक कम है तो मम्मी को बताना है, धीरे धीरे मेरा खुराक बढ़ाऊंगी, कम है कुछ वजह से कारण, और मेरी तबीयत के लिए मैं केयर करूंगी और धीरे धीरे मैं ट्राई करूंगी, अभी मेरे को जचता नहीं है ज्यादा खाने का, मैं ट्राई करूंगी, ऐसा कुछ समाधान देने का मम्मी। हाँ। बराबर है, और ठीक है। हाँ, जय सच्चिदानंद। गीता बहन जय सच्चिदानंद, रजनीकांत अंकल साहेब, दीपक आनंद जी जय सच्चिदानंद, महेश आनंद जी साहेब जय सच्चिदानंद। साहेब आ वाणी ऊपर से तो दादा भगवान वाणी में आम के छे के जेम जेम ज्ञान वधतु जाए तेम तेम लावण्यता अने वल्लभता वधती जाए, एटले वाणी में आवुं आवे आ બધું એટલું બધું કેવું ને, દાદા કે છે ને વાણી એટલે હિત મિત ને પ્રિય, એ મુખ્ય છે, અલંકારી ભાષા લખી કાઢી એટલે આપણી વાણી તો કેવી હિત હોય, હિત માટે આપણે બોલવાનું હોય, આપણા સ્વાર્થ માટે બોલવાનું ના હોય, આપણી પ્રશંસા કરવાના બોલવાનું ના હોય, આપણા ગાંઠ માટે બોલવાનું ના હોય, કપટ કે જૂઠ માટે બોલવાનું ના હોય, આપણા દોષ નાખવા માટે નથી બોલવાનું, આપણે હિત મિત અને પ્રિય પોતાની હિતકારી જોઈએ, અહિતકારી છે બધી વાણી, કપટવારી, છલ કપટવારી, બીજાના પોતાના વખાણ કરવા, બીજાને ઉતારી પાડવા, એ બધું સાહેબ વિતરાગ વાણીમાં શું આવે પછી? પેલા આટલું તો કરો વિતરાગ વાણી સુધી તો એની એ રિઝલ્ટ છે, આપણે તો આટલું આપણી વાણી જે નીકળી રહી છે રૂપ છે, ગાંઠવારી છે, સ્વાર્થવારી છે, કપટવારી છે, પોતાના વખાણવારી કે વખોડવાવારી, છૂટ પકડો પહેલા, પેલી તો છે તો સ્યાદ વાત, તો દાદા કે છે અમારા જેવી વિતરાગ વાણી ને સ્યાદ વાણી કોઈની ના હોય, ના હોય, આટલું સુધી પહોંચવાનું છે, આપણી જ વાણી આપણે પહેલા સાંભળવાની, વાણી તો ખુલ્લો અહંકાર કીધો જી, તો વાણી થી તો માણસ ઓળખાય, વાણી થી જ ઓળખાય ને, વાણી થી આપણે આપણી જાતને ઓળખીએ, બીજા તો ઓળખશે તો ઓળખશે, આપણે તો ઓળખીએ ગીતાબેન ને, હા ખરેખર,
એટલે આપણી જ વાણી આપણે સાંભળવાની, જોવાની કુણા ખાજરા કેવા છે, કોઈને વાગે એવી છે, ધર્મનું પ્રમાણ દુભાય એવી છે, કોઈને અભાવ તિરસ્કાર થાય એવી છે, કઠોર તંતિલી બધું આવી ગયું એમાં. વખાણ કરવા પડે છે, કયો ઘાટ છે, બધું સ્થૂળ પકડો પેલા. વિકાસતા અને ત્યાદ વાત તો છેલ્લી દશા છે, છેલ્લી દશામાં આવે ને. એટલે આપણે જોવો કુણા કાચરા આપણી વાણી. હા હા જી હા, અવર્ણવાદવારી, અપરાધવારી છે, અવિનયવારી છે, એટલું બધું નવકલમમાં બધું આપ્યું છે. બધા જ જુઓ કે છે કોણા કાચરા, એમાં બધું આવી ગયું નવે નવકલમમાં વાણી. બોલો બીજું. સાહેબ, દાદા ભગવાન કહે ને કે વાણી ઉપરથી દશા માલુમ પડે, એટલે શું? વાણી ખુલ્લો અહંકાર છે, અહંકારથી એટલે એનો અહંકાર ઓળખાય, એટલે એની દશા પણ માલુમ પડે. એવું જો ચારિત્રવાન માણસ હોય, લોક પૂજ્ય હોય, દાદા ભગવાન કેવા હતા, કે આમ કોઈને ખખડાવે ને રોગ નીકળી જાય, ડફોળ કે તો ડફોળ પણ નું નીકળી જાય, વચન બળવાળી વાણી, આ બધું જાણી રાખવાનું. વચન બળવાળી વાણી સાહેબ, એટલે વાણી નો વ્યય ના થવો જોઈએ, સમૂહ નો વ્યય નથી કરતા, આજ્ઞામાં રહીએ છીએ, પૈસાનો વ્યય નથી કરતા, પાણીનો ખોટો વ્યય નથી કરતા, જમવાનો વ્યય નથી કરતા, તો દરેક વસ્તુનો આપણે ઉપયોગપૂર્વક આપણે બધું વ્યય નથી કરતા, વાણી પણ આપણે વ્યય ના કરવાનો, વ્યય નહીં કરવાનો, ચોપડ ચોપડમાં આપણી વાણી જતી રહે, સમય જતો રહે, આપણે વાણી તોલી તોલીને બોલવાની છે. આપણે જ પહેલા બોલતા પહેલા આપણે વાણીને જોવાની છે, પછી બોલવાનું છે. ઘણી વાર શું થાય, એમ બધી વાત ચાલતી હોય ને, આપણે બધા સગા વાળા કે કોઈ વાર અમુક ભેગા થાય ને, તો આપણે અભિપ્રાય ના આપવો હોય ને, પછી આપણે કઈ બોલીએ નહીં, આમ મૌન રહીને બધું સાંભળ્યા કરીએ. આપણને ખબર હોય કે આપણે આમાં કઈ હકાર કશું બોલવા જેવું જ નથી, એમ એવું અંદરથી ખ્યાલ આવી જાય. વ્યવસ્થિત ના તાબે જતું રહ્યું હવે. હા, વ્યવસ્થિત ના તાબામાં બધા કોઈને દુઃખ ના થાય, અભિપ્રાય ના અપાય, એટલે આપણે ગીતાબેન ને કહેવાનું, હા, આ ગીતાબેન કોઈ પણ જાતનો અભિપ્રાય વગર, વ્યક્તિને દુઃખ ના થાય એવા વગર તું વાણી, એવી વાણી ધ્યાનમાં રાખવાનું છે. ચોપડ ચોપડ વગર, બરોબર, કોઈની નિંદા કુઠલી વગર, કોઈનો અભાવ તિરસ્કાર વગર, કોઈના અભિપ્રાય પૂર્વગ્રહ વગર, આવો ગીતાબેન સાથે વાતચીત કરવાનો પ્રયોગ કર્યા કરવાનો. બરોબર સાહેબ, બોલતા પહેલા પ્રયોગ મૂકવાનો છે. કરેક્ટ કરેક્ટ સાહેબ. હા, એને ખૂણા ખાચરા કહ્યા ને, તો કે છે કે બોલતા પહેલા તમારો ઉપયોગ એ, મારે કંઠે બિરાજો દાદા ભગવાન, કરાવો સવડી વાણી. દાદા ભગવાન ને કંઠે બેસાડવાનું કારણ શું? યાદ કર્યા દાદાને, કંઠે બેસાડ્યા, હાજી, એટલી જાગૃતિ તો રાખવાની ને. હાજી હાજી સાહેબ. પછી દાદાને કહેવો, તમે ઉતરાવો, તમે મારી સાથે રહો, અમારે આ ફાઇલનો સંભાવ નિકાલ આવ્યો છે, સગા સંબંધ વાર્તાલાપનો, મારે એવી વાણી એવી કઈ બી હર્ટ થાય એવી ના બોલાય, ના બોલાય, ઉતરાવો. એટલે આ
દાદા ને યાદ કર્યા પછી દાદા બધું સંભાળી લે. હા દાદા સંભાળી લે છે. આત્મા તો એવું છે જ નહીં કશું. આત્મા આપણા હાથમાં જે છે પુરુષાર્થ છે. હા આપણા હાથમાં પુરુષાર્થ છે કે આ રિલેટિવ રિયલ પુરુષાર્થ છે. રિલેટિવ બરાબર બરાબર. જય સચ્ચિદાનંદ.